व्हाट्सअप, कैसे आप सारे के सारे, होप आप सब ठीक होंगे। आज का जो ब्लॉग है मैं अपनी स्प्लेंडर की सर्विस कराने जा रहा हूँ, फर्स्ट सर्विस। आज का एक्सपीरियंस कैसा रहता है देखता हूँ। मैंने कल ही बुक किया था सर्विस सेंटर को, शर्वन ऑटोमोबाइल का सर्विस सेंटर है, उसकी मैंने बुकिंग ली थी, एडवांस बुकिंग करी थी मैंने वहाँ पे। अब फटाफट जाता हूँ, देखते हैं आज का दिन कैसे बीतता है। होप अच्छा दिन जाएगा, अच्छा सर्विस का एक्सपीरियंस रहेगा। तो स्टे ट्यून एंड बने रहना वीडियो पे। अब तक इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं किया, इंस्टाग्राम फॉलो करो और आगे देखते हैं ब्लॉग को। और प्लीज़ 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 कमेंट में बताना कैसी लगी वीडियो आपको। A few moments later. बढ़िया मेरी बाइक देखो, आपको सारे लोग खड़े हैं, अलग बड़ी बेकार है इसकी, ऑफ पे सर्विस बड़ी के पास है। अभी करते हैं, आगे देखते हैं, जॉब कार्ड बनवाते हैं थोड़ा A few moments later. खड़े खड़े भाई साहब अभी तक सिर्फ जॉब कार्ड ही बना रहे हैं। इतना स्लो प्रोसेस है इनका, हद से ज़्यादा। हीरो का ये ऑथराइज है। अभी देखते हैं भाई क्या बकचोदी चलती है, कितना और वेट है। ओवरऑल एक्सपीरियंस बताऊंगा इस वीडियो में एंड तक। मेरी बाइक का जॉब कार्ड ओपन हुआ, जॉब कार्ड ओपन होने के बाद ऑलमोस्ट 2-2.5 घंटे लग गए थे यहाँ पे। मैं कुछ इसलिए नहीं बोला, मैं वेट ही कर रहा था, इनका प्रॉपर रिव्यू लेना था मुझे कि कैसा काम है। इसका जो था, इसका शर्मन ऑटोमोबाइल करके था, इनका ऑथराइज सर्विस सेंटर जीटी करनाल रोड पे था। मतलब बहुत बकवास, क्या 3rd क्लास। हुआ क्या प्रॉब्लम, मैंने जॉब कार्ड ओपन कराया, मुझे दिया इन लोगों ने 700-800 रुपये का बिल पहली सर्विस का, वो भी हीरो स्प्लेंडर का। मैंने पूछा क्या है इसके अंदर, तो वहाँ पे एडवाइज़र मुझे बोलता कि सर इसके अंदर आपकी 80 रुपये का नाइट्रोजन, मतलब 40-40 रुपये के 2 टायर, और 70 रुपये का इसके अंदर आपका रबिंग पॉलिश, ठीक है। और 1-2 चीज़ें और बताई, क्लच साफ़ करवा लो, ये साफ़ करवा लो, करते करते 700-750 रुपये का मेरा बिल बनाया इन लोगों ने। बिल क्या बनाया, एस्टिमेट दिया। मैंने उनको बोला आप एक काम करो, आप इंजन ऑयल और ऑयल फिल्टर, आप ये 2 चीज़ें चेक करो, इंजन ऑयल रिप्लेसमेंट करो, ऑयल फिल्टर आप साफ़ करो। तो जब ये सब हुआ उसके बाद वो बंदा इतना, मतलब मेरे से इतना ज़्यादा, वो एक कहते ना बंदा सड़ जाता है, वो सड़ गया। बिकॉज मैंने उसको उसका जो कमाने का जो उसका जो एक टारगेट था, मैंने उसको उस चीज़ में उसको समझाया, भाई तू गलत कर रहा है। तो उसके बाद क्या सीन हो आप इस वीडियो में देखो, आगे देखो, फिर आपको से लास्ट में बात करता हूँ। वैसे ले जा रही है बाइक हमारी सर्विस के लिए, ये देखो सर्विस सेंटर यहाँ पे। आगे देखते हैं क्या करते हैं, क्या एरिया है। मतलब हीरो ने अपना लेवल मेंटेन नहीं किया हुआ। ये देखो आप, ये बाइक बड़ी हालत देखो, कितनी बुरी हालत करेगी। चलो अभी सर्विस भी देखते हैं, मैकेनिकल वर्क का हो सकता है गंदा ही हो, इतना गंदा एक्सपेक्टेड नहीं होता यार, हीरो एक्सपेक्टेड नहीं होता। चलो आगे देखते हैं सर्विस का प्रोसेस कैसे रहता है। यहाँ पे फील किया ना, कोई चीज़ का प्रोसेस नहीं है एक्चुअली। अभी मेरी नंबर जो है उसका सर्विस नंबर है 39, वो चल रहा है अंदर 40। तो ये चीज़ गलत है। हीरो को ये अपनी चीज़ें मेंटेन करनी चाहिए। अगर आप बाइक सेल आउट कर रहे हो तो उस चीज़ के बाद आपको आफ्टर सर्विस अच्छी देनी पड़ेगी। अभी देखते हैं सर्विसिंग कैसी है, इंजन ऑयल, ऑयल फिल्टर कौन सा डालते हैं, करते हैं आगे ब्लॉग को स्टार्ट। गाइस आप देख रहे हो अभी वॉशिंग चल रही है, चलाने लगा के मुझे इनका प्रोसेस अलग लगा कि पहले वॉश करो उसके बाद सर्विस करो। सर्विस के अंदर तो ऑब्वियसली बातें गंदी होगी फिर से आपकी बाइक, तो इस केस में मुझे समझ नहीं आया। बाकी आप तो वॉशिंग सेंटर देखो, मेंटेन कुछ भी नहीं है यार। ये अपनी बाइक बड़ी, ये बड़ी ब्लैक वाली। आगे देखते हैं सर्विस का पार्ट है। Few moments later. स्टार्ट हो गई है इसकी ऑयल, इंजन ऑयल और रूटर फिल्टर चेंज होगा इसका। ये इनका वर्कशॉप है, काफ़ी बड़ा वर्कशॉप है, आप देख सकते हो। देखा मैं अपनी बाइक की पिक्चर वीडियो बना रहा था, बेसिकली मैं देख रहा था, ठीक है। तो एक बंदे यहाँ मुझे बोलता है मैकेनिक, भैया वीडियो बंद कर दो। तो भाई मैंने जब उसको अपना वीडियो बंद करने के लिए उसको बोला मैं 2 मिनट बंद करो, तो ये सारे के सारे, वहाँ एक लड़का था हेमंत, एडवाइज़र था। भाई बंदा चोर है, चोर 1 नंबर का। कैसे, वो बंदा मेरे पास आया और वो बंदा मुझसे बदतमीजी करने लग गया। मैंने बोला क्यों, और उससे कुछ देर पहले ही वो बंदा बाहर एक बंदे को ये बोलता है कि सर, मतलब कोई जोमेटो वाला बंदा था, उसको बोलता है कि भैया आप एक काम करो, ये सारा काम जो आप बाइक का करा रहे हो वो अगली बार आप बाहर से करा लेना, मेरा नंबर ले जाओ, मैं आपका बाहर के बाहर कर दूंगा। अब ये बात मैं वहाँ पे खड़ा हुआ था, अब इसने मुझे इसलिए नहीं बोला बिकॉज मैं वीडियो शूट कर रहा था उस टाइम खड़ा होकर अपनी, ठीक है। तो भाई सर्विस सेंटर में ये स्कैम चल रहा है। और उसके बाद आप एक चीज़ और देखना, मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगा, पहले और आएगी वीडियो देखो। आपको पूरा रिव्यू दूंगा इस वर्कशॉप को और इसका हालत देखो खुद टाइप की। ऑथराइज सर्विस सेंटर देखो, ये है पूरा रिव्यू दूंगा अभी कैसे इन लोगों ने सर्विस करी है। अच्छा वाला सर्विस इसकी, ये वर्कशॉप है और ये वर्कशॉप का आपको एक बोर्ड दिख रहा होगा, देखो एक्सप्रेस की है। अभी हम फालतू में जा रहे हैं घर की तरफ,
ये आपकी सर्विस हो गई, इसका रिव्यू दूंगा वर्कशॉप का सीन क्या है सब निकल चुका था अपने, मैं बहुत थक गया था और सर्विसिंग तो बहुत घटिया सर्विस थी उनकी, ठीक है। एक्सप्रेस सर्विस करके उन लोगों ने जो ढोंग रच रखा है ना, जो वहाँ पे उनका जो कमाने का तरीका है, 60 रुपये एक्स्ट्रा 2-1.5 घंटे में आपको सर्विस करा के अपनी बाइक घर ले जाओ, भाई वो बहुत बकवास है। चोर बाजारी मचा रखी इन लोगों ने। शर्वन ऑटोमोबाइल है, GT का नान रोड पे हीरो का ऑथराइज सर्विस सेंटर, आप मत कराना सर्विसिंग इनसे। जहाँ से आप बाइक ले लो उसी डीलर की सर्विस सेंटर से कराएंगे सर्विस, तो आपको ज़्यादा अच्छी सर्विस मेरे हिसाब से मिलेगी। नेक्स्ट टाइम मैं उसी से कराऊंगा, ठीक है। इस बार का बहुत गंदा एक्सपीरियंस था, मत जाना प्लीज़। शर्वन ऑटोमोबाइल को प्लीज़ इग्नोर करना। और वहाँ पे जो एडवाइजर्स हैं तो दे आर थीफ, बाय गॉड चोर हैं वहाँ पे, बहुत बुरा हाल है भाई। एडवाइज़र से लेके और एक भी बंदे ने मास्क नहीं अवेलेबल कर रखा था वहाँ पे। सारे के सारे जो आपके जितने भी वहाँ एडवाइज़र्स थे, ना कोई मास्क था, ना कोई कोई भी सेफ्टी प्रिकॉशंस कुछ नहीं था यार। आप पूरा सुबह से शाम तक कितने लोगों से कांटेक्ट में जाते हो, बट बहुत बकवास हाल था। वो लोग हर एक को एक कैटेगरी में समझते हैं, बहुत बकवास था। मैं आपको ये कहूँगा मत जाना। वीडियो को एंड करता हूँ यहीं पर, मिलते हैं अगली वीडियो में। इसके बाद जो वीडियो आएगी वो आएगी एक स्कैम की वीडियो, जो मेरा एक मैं आपको दिखाऊंगा, एक स्कूटी का स्कैम हुआ था उसका वीडियो। उसके बाद एक वीडियो और आएगी जो कि न्यू एंड जो मॉडल नया लॉन्च हुआ हीरो का स्प्लेंडर, उसमें कंपैरिजन दिखा रखा है मैंने। तो स्टे ट्यून्ड, गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत और गुड बाय। सपोर्ट करो, बाय।